सिग्नल कम होने पर टीवी या रेडियो में जो खचर पचड़ की आवाजें आती हैं, उसका 1% बिग बैंग से हुए रेडिएशन का नतीजा होता है। क्या आपको पता है कि लाइट 1 सेकंड में हमारी पृथ्वी का 7.5 बार चक्कर लगा सकती है। ब्रह्मांड में हर पल अरबों विस्फोट होती है, लेकिन उनकी आवाज नहीं होती है, क्योंकि वहां पे कोई मीडियम नहीं होता है जो आवाज को एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में मदद करे। हमारे गैलेक्सी में इतने सारे तारे हैं कि अगर आप 1 मिनट में 100 तारे भी गिनते हैं तो आपको 2000 साल लग जाएंगे पूरे तारे गिनने में। ये थी कुछ रोचक बातें यूनिवर्स और साइंस के बारे में। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया। अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा। ऐसी अमेजिंग वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। टिल देन, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।